पुनि पुनि राम है चितव से सकुचति मनु सक चैनो हरत मनोहर मीन छवि प्रेम पियासे नैन। सीता जी बार बार राम जी को देखती हैं और सकचा जाती हैं, पर उनका मन नहीं सकचाता। प्रेम के प्यासे उनके नेत्र सुंदर मछलियों की छवि को हर रहे हैं। श्याम शरीरु सुहावन शोभा कोटि मनोज लजावन जावक जूत पद कमल सुहाए मुनि मन मधुप रहत जिन्ह छाए। श्री रामचंद्र जी का श्यामला शरीर स्वभाव से ही सुंदर है। उसकी शोभा करोड़ों कामदेवों को लजाने वाली है। महावर्ष युक्त तो चरण कमल बड़े सुहावने लगते हैं, जिन पर मुनियों के मन रूपी भौरे सदा छाए रहते हैं। पीत पुनीत मनोहर धोती हरति बाल रवि दामिनी ज्योति कल किंकिनी कटि सूत्र मनोहर बाहु विशाल विभूषण सुंदर। पवित्र और मनोहर पीली धोती प्रातः काल के सूर्य और बिजली की ज्योति को हरे लेती है। कमर में सुंदर किंकिनी और कटी सूत्र है। विशाल भुजाओं में सुंदर आभूषण सुशोभित है। पीत जनेऊ महा छवि देई कर मुद्रिका चोरी चितुलेई सोहत ब्याह साज सब साजे उर आयत उर भूषण राजे। पीला जनेऊ महान शोभा दे रहा है। हाथ की अंगूठी चित्त को चुरा लेती है। ब्याह के सब साज सजे हुए शोभा पा रहे हैं। चौड़ी छाती पर हृदय पर पहनने के सुंदर आभूषण सुशोभित है। पियर उपर्ण काखा सोती दुहु आचरन्ही लगे मणि मोती नयन कमल कल कुंडल काना बदनु सकल सौंदर्य निधाना। पीला दुपट्टा कांखा सोती जनेऊ की तरह शोभित है, जिसके दोनों छोरों पर मणि और मोती लगे हैं। कमल के समान सुंदर नेत्र है। कानों में सुंदर कुंडल हैं और मुख तो सारी सुंदरता का खजाना ही है। सुंदर भीरकुटी मनोहर नासा भाल तिलकु रुचिरता निवासा सोहत मौरु मनोहर माथे मंगलमय मुकुता मणि गाथे। सुंदर भौएं और मनोहर नासिका ललाट पर तिलक तो सुंदरता का घर ही है, जिसमें मंगलमय मोती और मणि गुथे हुए हैं। ऐसा मनोहर मौर माथे पर सो रहा है। गाथे महामणि मौर मंजूल अंग सब चित चोरही पुर नारी सुर सुंदरी बरही बिलोकी सब तीन तोरही मणि बसन भूषण बारी आरती करही मंगल गावही सुर सुमन बड़ी सही सूत मागध बंदी सुजसु सुनावही। सुंदर मौर में बहुमूल्य मणियाँ गुथी हुई हैं। सब अंग चित्त को चुराए लेते हैं। सब नगर की स्त्रियां और देव सुंदरियां दूल्हा को देखकर तिनका तोड़ रही हैं, उनकी बलाइयाँ ले रही हैं और मणि वस्त्र आभूषण निछावर करके आरती उतार रही और मंगल गान कर रही हैं। देवता फूल बरसा रहे हैं और सूत मागध तथा भाट सुयस सुना रहे हैं। कोहबर ही आने कुंवर कुंवरी सुहासिनीन सुख पाई कै अति प्रीति लौकिक रीति लागी करन मंगल गाई कै लह कौरी गौरी सिखावस रामहि सिय सन शारद कहें रनि वासु हास विलास रस बस जन्म को फलु सब लहें। सुहागिनी स्त्रियां सुख पाकर कुंवर और कुमारियों को कोहबर कुल देवता के स्थान में लाई और अत्यंत प्रेम से मंगल गीत गा गा कर लौकिक रीति करने लगी। पार्वती जी श्री रामचंद्र जी को लह कौर
वर वधू का परस्पर ग्रास देना सिखाती हैं और सरस्वती जी सीता जी को सिखाती हैं। रनिवास हास विलास के आनंद में मग्न हैं। श्री राम जी और सीता जी को देख देख कर सभी जन्म का परम फल प्राप्त कर रही हैं। निज पानी मणि महु देखी अति मूरति स्वरूप निधान की चालती नो भुजवल्ली बिलोकनी विरह भय बस जान की कौतुक विनोद प्रमोद प्रेमुनो जाई कही जानही अली बड़ कुंवरी सुंदर सकल सखी लवाई जनबासे ही चली। अपने हाथ की मणियों में सुंदर रूप के भंडार श्री रामचंद्र जी की परछाई दिख रही है। यह देखकर जानकी जी दर्शन में वियोग होने के भय से बाहु रूपी लता को और दृष्टि को हिलाती डुलाती नहीं है। उस समय के हंसी खेल और विनोद का आनंद और प्रेम कहा नहीं जा सकता, उसे सखियां ही जानती हैं। तदंतर बड़ कन्याओं को सब सुंदर सखियां जनवासे को लिवा चली। ते ही समय सुनियो आशीष जहाँ तहाँ नगर नभ आनंदो महा चिरु जियाहूँ जोरी चारियो मुदित मन सबहि कहा जोगिंद्र सिद्ध मुनीष देव बिलोकी प्रभु दुंदुभि हनि चले हरसी बरसी परसु निज निज लोक जय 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 भनी। उस समय नगर और आकाश में जहाँ सुनिए वहीं आशीर्वाद की ध्वनि उस समय नगर और आकाश में जहाँ सुनिए वहीं आशीर्वाद की ध्वनि सुनाई दे रही है और महान आनंद छाया है। सभी ने प्रसन्न मन से कहा कि सुंदर चारों जोड़ियाँ चिरंजीवी हों। योगीराज सिद्ध मुनीश्वर और देवताओं ने प्रभु श्री रामचंद्र जी को देखकर दुंदुभी बजाई और हर्षित होकर फूलों की वर्षा करते हुए तथा जय हो जय हो जय हो कहते हुए वे अपने अपने लोक को चले।